बस कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती कि सब ठीक होंगे, आपकी दुआओं से हम लोग भी बिल्कुल ठीक ठाक हैं। तो कल हम व्लॉग शूट नहीं कर सके थे क्योंकि हमारा बेबी ठीक नहीं था, उसको कफ़ और फ्लू हो रहा था, इस वजह से। तो अभी हम लोग जा रहे हैं उसको डॉक्टर के पास लेके, तो डॉक्टर को दिखाते हैं तो फिर डॉक्टर क्या कहते हैं। और ये हैं साथ में इमरान से मिले। हेलो व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब लोग और क्या हो रहा है। लाजमी हमें अपनी दुआओं में याद रखें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें और बेल का आइकॉन का बटन दबाना हरगिज़ नहीं भूलें। और मैं अपने काके को आपको दिखाती हूँ। ये देखें मेरा काका, मेरा गुगू। हाय कर दो गुगू। तो गुगू था सो रहा, तो हम लोग ने जब इसको ट्रॉली में डाला था तब तो सो रहा था, तो अभी उठ गया है। तो अभी हम डॉक्टर के पास जा रहे हैं, रास्ते में हैं तो वहाँ जाते हैं, फिर देखते हैं डॉक्टर क्या कहते हैं इसके बारे में और फिर आपको भी बताते हैं। जी व्यूअर्स, अभी हम लोगों ने अपने बेटे की मेडिसिन भी ले ली है और डॉक्टर को भी दिखा दिया है। तो अभी हमारे घर के पास एक मार्ट ओपन हुआ है, वो मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखें, लूहा मार्ट। तो मैंने इमरान से कहा, मैंने कहा चलो इसका ही विज़िट कर ले। तो हम लोग अभी इधर आया तो आपको भी चलकर दिखाते हैं साथ साथ। अच्छा, तो इमरान की नज़र जा रही है इसके ऊपर। यहाँ से देखो क्या वनीला। ईस्ट और मेरे लिए ली है वनीला। और आगे चल के देखें। तो ये मार्ट हमारे घर के करीब ओपन हो गया, तो ये हमारे लिए और आसानी हो गई कि हमें इतनी दूर नहीं जाना पड़ा करेगा। तो ये देखिए जी, यहाँ पे वेजिटेबल्स भी बहुत ज़्यादा फ्रेश है और बहुत प्यारा, मतलब बहुत साफ़ सुथरी चीज़ें लग रही हैं। लेकिन अभी हमारा सारी ग्रॉसरी है, तो अभी हम तो सिर्फ विज़िट के लिए आए थे और साथ में आपको भी विज़िट कराते हैं। जो गुरेबी के पास रहते हैं उनको तो इन चीज़ों का पता ही होगा। पता क्या, अभी ओपन हुई है तो आप लोग देख सकते हैं। और यहाँ पे इनके सारे ये मसाले, तो अभी हम यहाँ से चलते हैं। और यहाँ पे इनका है मीट सेक्शन, ये सारा कुछ लगा हुआ है। 10 रियाल्स में ऊपर भी है, ये ऊपर अभी ओपन नहीं हुआ। पूछो, चले ऊपर। अच्छा, ऊपर सारा इलेक्ट्रॉनिक्स का, तो हम ऊपर अभी नहीं जा रहे। तो ये हमारे काकी की जो गाड़ी है ना, तो अभी हम इसकी बिलिंग कराएंगे और फिर निकलते हैं बाहर। तो देंगे हो गया। तो चलो जी, नेक्स्ट अब आएंगे तो हम ऊपर वाले हिस्से में भी जाएंगे। ऊपर वाले पोर्शन में भी सारे इलेक्ट्रॉनिक्स है, तो वहाँ जाके आपसे लाजमी शेयर करेंगे। अभी हम चलते हैं अपने घर को। और ऊपर हो गई है बिलिंग और यहाँ पे है हमारा गुगू। हाय गुगू। गुगू को चल के जाके देती हूँ मेडिसिन, तो घर जाके आपसे मिलते हैं। जो कोई यहाँ बुरेबी के और भत्ता के पास रहता है उसको यहाँ का पता चल गया होगा। ये पैरागॉन होटल जो है इसके पास है,
तो आप लोग यहाँ पर भी विज़िट करें, काफ़ी अच्छा, और इसके अच्छे मतलब के जितने भी वो ऑफर्स वो काफ़ी अच्छी हैं, तो आप लोग यहाँ पर भी विज़िट करें। और सभी हम लोग घर की गली तक आ गए हैं, घर के करीब। तो अभी हम लोग जो है घर के अंदर जा रहे हैं, और मैं बताती हूँ डॉक्टर ने क्या क्या बोला है। डॉक्टर ने बोला है कि बेबी के गले में इन्फेक्शन है, तो उन्होंने इसको जो है एंटीबायोटिक, नेज़ल ड्रॉप्स वगैरह और नेबुलाइजेशन के लिए चीज़ें दी हुई हैं। तो वो अभी हम लोग जाके मेडिसिन वगैरह देते हैं, और फिर घर चल के आपसे करते हैं बात। तो जी फाइनली अब हम आ गए हैं घर पे, और मैं अपने गुग्गू को लेटाऊँ, और मैं देखूँ मेरा गुग्गू क्या कर रहा है। मेरा गुग्गू रहा है सो। मैंने ये टॉवल इसके ऊपर इसलिए दिया था क्योंकि हो रही थी बारिश, तो मैं अपने बेटे को अभी उठाती हूँ और फिर इसका मेडिसिन दे के, चलो जब ये उठेगा फिर इसका मेडिसिन दूँगी। I love you. I love you. I love you. I love you. बाबा आई लव यू। Baba. बाबा Baba. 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 बाबा आई लव यू। Baba. बेबी Baba. बेबी। तो जी अभी शुक्र खुदा का कि हमारा बेटा जो है वो पहले से बहुत बेहतर है मेडिसिन के बाद। तो अभी हम आपसे लेते हैं इजाज़त नेक्स्ट वीडियो के लिए, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। आप हमारे चैनल को करें लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें, और बेल आइकन के बटन को भी प्रेस करें। थैंक यू सो मच, गॉड ब्लेस यू।